सभी को मेरा नमस्कार। जय हिंद। मेरा नाम सोमेंद्र सिंह राधे है। मैं ग्राम पोस्ट बाबटमा और ज़िला हरदोई से हूँ। इस वीडियो को लंबा ना करते हुए हम थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म में समझाते हैं कि ग्राम प्रधान हम क्यों चुनते हैं, ग्राम प्रधान और कैसा होना चाहिए। ग्राम प्रधान एक युवा और पढ़ा लिखा होना चाहिए, सबसे पहली बात तो ये। और दूसरी बात, क्या ग्राम प्रधान युवा क्यों होना चाहिए? क्योंकि युवाओं के अंदर जो है एक जागरूकता रहती है अपने भविष्य को लेकर के, जैसे शिक्षा व्यवस्था को लेकर के, नाली खड़ंजे को लेकर के, ये सब समस्याएं और रहती हैं। अन्य नई जो योजनाएं आती हैं उनके बारे में भी जानकारी देते रहते हैं। जैसे कि सबसे पहले हमारे गांव, अभी कई ऐसे गांव हैं जिन गांव में हमारे आरसीसी नहीं हुआ है, उन गांव को आरसीसी होना चाहिए और उन गांव में दूसरे गांव को जोड़ने का काम भी करना चाहिए। ये ग्राम प्रधान की पहली फॉर्मेलिटी है। दूसरी बात कि जो नालियाँ बहती हैं, क्या वो किसी तालाब से संपर्क में हैं? अगर नहीं है तो ये ग्राम प्रधान का अधिकार है, ग्राम प्रधान से आप लोग सवाल कर सकते हैं। तीसरी बात क्या है कि हमारे गांव के हर एक तिराहे और चौराहे दुराहे पे सीसीटीवी एक कैमरा होना चाहिए, जिससे हमारे अन्य लोग जो हमारे ग्राम सभा से हटके लोग आते हैं उनको हम नहीं पहचानते, तो हमारे सीसीटीवी कैमरे में उनकी एक फ़ोटो कैप्चर हो जाती है, जिससे हम पहचान कर पाते हैं कि ये हमारा किसी अन्य गांव से आया हुआ व्यक्ति है। ये भी एक बात है। और दूसरी बात क्या है, चौथी बात ये है कि शिक्षा व्यवस्था को लेकर के भी ध्यान में रखना चाहिए कि जो टीचरों की पदों की संख्या कम है, ये ग्राम प्रधान उठाए मुद्दा। और मुद्दा कहाँ उठाएगा कि अपनी जनता को जो उसके सपोर्ट में रहेगी वो जनता को लेकर के जाए, डीएम कार्यालय पे जाए और प्रधानमंत्री कार्यालय पे जाए। ना हो सके वो प्रधानमंत्री कार्यालय तो मुख्यमंत्री कार्यालय पे तो जा ही सकता है। जाहिर सी बात है कि अपना अगर विकासशील प्रधान है तो अन्य, मैं ये चाहता हूँ कि हर कोई व्यक्ति चाहता है कि हम 10% बढ़ा कर के कार्य करना चाहते हैं, तो कैसे कर सकते हैं कि आपको सबसे पहली बात तो ये है कि 70% जो विकास रहेगा, गांव का विकास करना आपका उत्तरदायित्व बनता है। ये ग्राम प्रधान के लिए है कि ग्राम प्रधान का उत्तरदायित्व क्या है। ग्राम प्रधान को सबसे पहले जो हमने बताया है ये होना चाहिए। और उसके बाद ये वीडियो मेरा पहला है, जनता की आवाज़ के नाम से यूट्यूब चैनल है। अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो शेयर करना, लाइक करना, कमेंट करना, और उसके साथ साथ जो कमियां रह गई हैं वो भी आप बताना, उसके बारे में हम एक वीडियो बना के डालेंगे। ये मेरा पहला वीडियो, अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे, शेयर करेंगे तो हो सकता है कि मेरी आवाज़ और आपकी आवाज़ बन जाए। तो धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।